All right, friends. So now you refer question number 13. Question number 13 and page number 6.19. Question number 13, page number 6.19. The two manufacturing division of a company is organized on profit center basis. The two manufacturing division of a company is organized on profit center basis. Division X is only source of the component required by division Y for their product P. Each unit of P requires one unit of the said component as demand of the product is not steady. Order for increased quantities can be obtained by manipulating prices. The manager of division Y has given the following forecast. Sales de rakha hai, average price de rakha hai. Manufacturing cost, excluding cost of component from division X for P is division Y is 14,06,250 first 5,000 units and 56.25 per unit in excess of 5,000. Division X incur a total cost of 562,500 per day for the output of 5,000 components and the total cost will increase 337,500 per day for every additional 5,000 components manufactured. The manager of division X has said the transfer price for the component 90 rupees per unit to optimize the performance of his division. Okay, so pehle given karke apan likh lete hain. Given. The two manufacturing division of a company is organized on profit center basis. Division X is the only source of component required by division Y for their component P. Iska matlab A company hai. A company. Uske do part. Division X and division Y. The two manufacturing division of a company is organized on profit center basis. Division X is the only source of the component required by division Y for their product P. Each unit of P is required one of the ye kya banata hai EJ? कंपोनेंट और ये क्या बनाएगा कंपोनेंट और उससे हमको क्या मिलेगा इजे पी एज द ओके वन कंपोनेंट से हमको क्या मिलेगा वन यूनिट ऑफ पी एज द डिमांड ऑफ द प्रोडक्ट इज नॉट स्टडी ऑर्डर्स फॉर इंक्रीज क्वांटिटीज कैन बी ऑब्टेंड बाय मैनिपुलेटिंग प्राइसेस द मैनेजर ऑफ डिवीजन वाई हैज गिवन द फॉलोइंग फोरकास्ट अपने को सेल्स दे रखा है सेलिंग प्राइस द मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट एक्सक्लूडिंग द कॉस्ट ऑफ कंपोनेंट फ्रॉम डिवीजन एक्स ऑफ पी इज इट मीन्स इसका कॉस्ट है मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट इज 14,06,250 फॉर फर्स्ट 5,000 यूनिट्स ओके एंड उसके बाद प्लस 5000 में 5000 इंटू 56.25 281,250 इन एक्सेस ऑफ 5000 राइट The manufacturing cost, excluding the cost of component from division X, means component का जो transfer price है वो अलग से है उसके अलावा अपने को दे रखा है The manufacturing cost, excluding the cost of component from division X of P in division Y is 14,06,250 on first 5,000 units and 56.25 per unit in excess of 5,000 units. Division X incur a total cost. It means
डिवीजन एक्स का मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट ₹562,500 एंड प्लस 5000 के लिए, ₹337 एंड ट्रांसफर प्राइस इज 90, प्रिपेयर ए डिविजनल प्रॉफिटेबिलिटी स्टेटमेंट एट ईच लेवल ऑफ आउटपुट फॉर डिविजन एक्स एंड फॉर डिविजन वाई सेपरेटली. ठीक है, आपका ट्रांसफर प्राइस ये है, ठीक है, ये आपका मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट है, ये आपका एडिशनल मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट है, ये आपका मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट है एक्सक्लूडिंग ट्रांसफर प्राइस, और ये आपका मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट है. प्रिपेयर ए डिविजनल प्रॉफिटेबिलिटी स्टेटमेंट फॉर ईच लेवल ऑफ आउटपुट फॉर डिविजन एक्स एंड डिविजन वाई. ओके, इट मीन्स दिस इज योर आंसर नंबर वन एंड पार्ट वन. स्टेटमेंट शोइंग एनालिसिस ऑफ प्रॉफिट एंड लॉस. यूनिट्स 5000, 10,000, 15, 20, 25, 30. ट्रांसफर प्राइस 5000, 10,000, 15, 20, 25, 30 into 5000 into 90 is 450,000, then 9 lakhs, 15,000 into 90, 1350, 18 lakhs, 2250, 27 lakhs, then manufacturing cost. What was the manufacturing cost? Is 562,500 ये आपका हो जाएगा प्रॉफिट एंड लॉस. 562,500 प्लस 337,500. 562,500 प्लस 337,500 इज 9 lakhs. 9 lakhs प्लस 337,500 is 1237,500 plus 337,500. 15,75,000 plus 337,500. 19,12,500 plus 337,500.
ओके प्रॉफिट 4,50,000 माइनस 562,500 इज 112,500 आपका क्या हो जाएगा, दे दीजिए 450 के सामने 562 इट मीन्स 112,500 9,00,000 माइनस 562,500 माइनस 337,500 इज नो प्रॉफिट नो लॉस 1,350 माइनस 9,00,000 माइनस 337,500 इज 112,500 देन 18,00,000 माइनस 12,37,500 माइनस 337,500 इज 225 ओके देन 22,50,000 माइनस 1,575,000 माइनस 337,500 27,00,000 माइनस 19,12,500 माइनस 337,500 इज 4,50,000 ये आपको क्लियर हुआ क्या नहीं फ्रेंड्स बोलो स्टेटमेंट शोइंग एनालिसिस ऑफ प्रॉफिट एंड लॉस ये किसका हो गया स्टेटमेंट शोइंग प्रॉफिट एंड लॉस डिवीजन एक्स सही है सुनो नाउ यू गो टू डिवीजन वाई स्टेटमेंट शोइंग एनालिसिस ऑफ प्रॉफिट एंड लॉस यूनिट्स सेल्स सेल्स मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट ट्रांसफर प्राइस एंड प्रॉफिट एंड लॉस 5, 10, 15, 20, 25, and 30. Okay, 5,393.75, 10,000 into 298.5, 15,000 into 247.5, 20,000 into 208.5, 25,000 into 180. 30,000 into 150.75. Okay, so 5,000 into 393.75 is 1,968,750. 1,968,750. Then 10,000 into 298.5. 20 9 lakh
85,000, then 15,000 into 247.5, 37,12,500, 20,000 into 208.5 is 41,70,000, 25,000 into 180 is 45 lakhs, 30,000 into 150.75, 22,500. Say yes or no, friends. 1968 750, 29,85,000, 37,12,500, 41,70,000, 45 lakhs, and 45,22,500. Then you go to manufacturing cost. Okay, so manufacturing cost is 14,06,250. 14,06,250 plus 281,250. 14,06,250. 14,06,250 plus 281,250. 16,87,500. Okay, plus 281,250. 16,87,500 plus 281,250. 19,68,750. 1968,750 plus 281,250 is 22,50,000 plus 281,250, 25,31,250 plus 281,250, 28,12,500. Say yes, then minus transfer price. What is the transfer price? Is 459,1350. 459,1350, 18,22,50, and 1968,750 minus 14,06,250 minus 450,000 is 112,500. Minus 16,87,500 minus 9 lakhs, 397,500. Then 37,12,500 minus 1968,750 minus 13,50,000, 393,750. Then 41,70 minus 22,50 minus is 120,000. 120,000. Then 4,500 minus 25,31,250 minus 22,50, 281,250 loss. ये कुछ नहीं सब में, खाली calculation ही ज़्यादा है. 45,22,500 minus 28,12,500 minus 27 lakhs is 9,90,000.
90,000. बोलो यस और नो फ्रेंड्स, परफेक्टली क्लियर क्लियर हो रहे हैं? अब क्या पूछ रहा है फ्रेंड्स? नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रिपेयर ए डिविजनल प्रॉफिटेबिलिटी स्टेटमेंट एट ईच लेवल ऑफ आउटपुट फॉर डिवीजन एक्स एंड डिवीजन वाई सेपरेटली. ये डिवीजन एक्स डिवीजन वाई एंड दिस इज योर आंसर नंबर वन एंड पार्ट टू. आंसर नंबर वन पार्ट टू. फाइंड आउट द प्रॉफिटेबिलिटी ऑफ कंपनी एज ए होल एट द आउटपुट लेवल वेयर डिवीजन एक्स नेट प्रॉफिट इज मैक्सिमम एंड डिवीजन वाई नेट प्रॉफिट इज मैक्सिमम. ओके, इट मीन्स दिस इज योर आंसर नंबर टू. स्टेटमेंट शोइंग एनालिसिस ऑफ प्रॉफिट एंड लॉस. पहला वाला तो एकदम सिंपल था. प्रिपेयर ए डिविजनल प्रॉफिटेबिलिटी स्टेटमेंट एट ईच लेवल ऑफ आउटपुट फॉर डिवीजन एक्स एंड डिवीजन वाई. तो अपन ने क्या किया, डिवीजन एक्स का यूनिट्स, उसका ट्रांसफर प्राइस माइनस मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट, प्रॉफिट एंड लॉस. वाई के लिए सेल्स, यूनिट सेल्स, मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट, ट्रांसफर प्राइस एंड दिस. अब ये क्या बोल रहा है, फाइंड आउट द प्रॉफिटेबिलिटी ऑफ ए कंपनी एज ए होल एट द आउटपुट लेवल वेयर डिवीजन एक्स का प्रॉफिट इज मैक्सिमम, डिवीजन वाई का प्रॉफिट इज मैक्सिमम. डिवीजन एक्स प्रॉफिट इज मैक्सिमम, डिवीजन वाई प्रॉफिट इज मैक्सिमम. ओके, नाउ डिवीजन एक्स प्रॉफिट, एक्स का सबसे ज्यादा प्रॉफिट कहां पर है? 112,500, 225, 4,50,000. लेकिन एक्स किसको ट्रांसफर करेगा? वाई को. वाई मार्केट में सेल करोगे. वाई को यहां पर क्या लॉस है? 990. इट मींस 450 का लॉस, 450 का प्रॉफिट. देन डिवीजन वाई प्रॉफिट इज 990 का लॉस. ये आपका नेट प्रॉफिट एंड लॉस. 450 माइनस 990 इज 540. ओके, नाउ डिवीजन वाई का प्रॉफिट इज मैक्सिमम 397,500. ओके, और यहां पे इसको क्या है? जीरो प्रॉफिट. सो 397,500 प्रॉफिट, यहां पे कुछ नहीं, 397,500. सही है, सुनो, 397 आपका क्या हो गया, इज ए 500. 397,500. ओके, अब आगे क्या बोल रहे हैं, फाइंड आउट एट वॉट लेवल ऑफ आउटपुट द कंपनी विल अर्न द मैक्सिमम प्रॉफिट इफ द कंपनी इज नॉट ऑर्गेनाइज ऑन प्रॉफिट सेंटर बेसिस. इसका मतलब इंडियन सिस्टम है, प्रॉफिट सेंटर बेसिस नहीं है, इंडियन सिस्टम है. फाइनल सेल्स वैल्यू ले लो माइनस द मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट ऑफ एक्स माइनस द मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट ऑफ वाई, आपका प्रॉफिट एंड लॉस आ जाएगा. इट मीन्स दिस इज योर आंसर नंबर थ्री. स्टेटमेंट showing analysis of profit
एंड लॉस। यूनिट्स सेल्स मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट ऑफ डिवीजन एक्स मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट ऑफ डिवीजन वाई एंड प्रॉफिट एंड लॉस 5000 10,000 15 20 25 एंड 30। सही है सुनो, नाउ व्हाट इज द सेल्स? सेल्स अपन ने निकाला था 1968750, निकाला था ना अपन ने सेल्स 1968, देन 2985000 29,85,000, then 37,12,500, then 41,70,000, 41,70,000, then 45 lakhs, then 45,22,500, okay, less manufacturing cost of X, less manufacturing cost of X 562,500, manufacturing cost of X 562,500, then 562,500, then 9 lakhs, then 12,37,500 less 15,75,000, then 19,12,500 less 22,50,000. सही है सुनो, मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट ऑफ वाई, मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट ऑफ वाई अपन ने निकाला था, मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट ऑफ वाई 14,06,250 प्लस 281,250 इज 16,87,500 plus 281,250 19,68,750 plus 281,250 is 22,50,000 plus 281,250 is 20,31,250 plus 281,250 is 28,12,500. 1968,750 - 562,500 - 14,06,250 आपको प्रॉफिट एंड लॉस आएगा नील, देन 2,985,000 - 9,16,87,500 397,500 is a profit. Then 37,12,500 - 12,37,500 (coughs) 68,750 506,250. $41,70 - $15,75 - $22,50 is $3,45.
45x माइनस 19, 12, 500 माइनस 31, 250 इज 56, 250 एंड 45, 22, 500 माइनस 22 लैख 50 माइनस 28, 12, 500 इज 5,40,000। ये आपका कौन सा फंडा हुआ? लाइक ए इंडियन कंपनी, जैसे इंडियन कंपनी आपका काम करती है ना, ये आपका वैसे हो गया लाइक ए इंडियन कंपनी। ये आपका कैसे हो गया लाइक ए इंडियन कंपनी? सही है सुनो फ्रेंड्स, परफेक्टली आपको क्लियर हो रहा है या नहीं हो रहा है बताइए आप मुझे, परफेक्टली आपको क्लियर हो रहा है या नहीं हो रहा है? एक एक पॉइंट आपको क्लियर हो, ये आपको एज ए इंडियन कंपनी आपने किया है। क्या बोल रहा है वो आपको देखो जरा क्वेश्चन में, फाइंड आउट एट वॉट लेवल ऑफ आउटपुट द कंपनी विल अर्न मैक्सिमम प्रॉफिट इफ द कंपनी इज नॉट ऑर्गेनाइज ऑन प्रॉफिट सेंटर बेसिस, अगर वो प्रॉफिट सेंटर बेसिस पर नहीं। अब मैं आपको थोड़े प्राइसिंग के क्वेश्चंस लूंगा रिवर्स में, राइट, कि अगर अपने को सब कैलकुलेशन दे रखा है तो हम लोग सेलिंग प्राइस कैसे निकालेंगे, राइट, वो रिवर्स में मैं आपको प्राइसिंग के कुछ क्वेश्चंस करके दिखाता हूँ। ओके फ्रेंड्स,